नमस्कार दोस्तों, हमारे इस चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेके आए हैं कुछ खास और कुछ अलग टिप्स जो कि आप जान के बहुत ज़्यादा हैरान हो जाएगा। तो चलिए हम ये जानते हैं कि आखिर वो कौन सा ऐसा चीज़ है। तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं खांसी का बीमारी आप कैसे ठीक कर सकते हैं। कई बार ऐसा होता है हम लोगों को फीवर में खांसी हो जाता है, सर्दी में खांसी हो जाता है, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको 12 मास बीमारी रहता है और बीमारी के साथ साथ उनको कोई भी प्रॉब्लम होता है। खास करके बुजुर्ग लोग, जब हमारा एज ढलने लगता है तो बहुत ऐसे बुजुर्ग लोग होते हैं बिना मतलब का, बिना कोई बीमारी का, या फिर बीमारी भी उनको होता है तो भी उनको खांसी होते ही रहता है। तो आप इस खांसी को कैसे ठीक करेंगे हम ये बताएंगे, और आप अपने घरेलू नुस्खे से आप अपने खांसी को ठीक करेंगे बहुत ही आसानी तरीके से, और आपको कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होगा। हम ये आपके लिए लेके आए हैं वीडियो, ताकि आप कौन सी चीज से आप बनाइएगा इस चीज को, इस दवे को आप कौन सी चीज से बनाइएगा। तो ये जानने के लिए मेरे पूरे वीडियो को देखिए, ताकि आपको पता चले कि आप कौन सी चीज से आप अपने खांसी का दवा बनाएंगे जो कि आप हमेशा हमेशा के लिए राहत पा सकते हैं। कई बार ऐसा होता है हमारे यहाँ बुजुर्ग लोग होते हैं, उनको खांसी हो जाता है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं हमारे यहाँ, बोला जाता है कि अगर 1 हफ्ते से ज्यादा अगर खांसी रह जाता है तो टीबी का बीमारी हो सकता है। तो आप इस चीज से भी बच सकते हैं, टीबी के भी शिकारी होने से बच सकते हैं। तो आप कैसे बच सकते हैं ये जानिए। तो पूरे मेरे वीडियो को देखिए और कौन सा चीज हम इस्तेमाल कर रहे हैं। कई बार बोलते हैं मीठा खांसी हो जाता है बहुत लोगों को, कई बार होता है कि उनको काली खांसी हो जाता है, जो कि खांसी होता है सीने पे भी दर्द हो जाता है। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनके सीने में दर्द होने लगता है खांसी के कारण। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनको खांसते खांसते हार्ट अटैक भी आ जाता है, तो उनको बहुत सारे प्रॉब्लम हो जाते हैं। तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं कि आप खांसी की बीमारी को कैसे ठीक कर सकते हैं आप अपने घरेलू नुस्खे से। तो चलिए हम ये जानते हैं कि आप कौन से चीज इस्तेमाल करेंगे। आपको केले का पत्ता लेना है। केला का पत्ता आमतौर पे हमारे यहाँ बहुत आसानी से मिल जाता है, इसलिए क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो केले के पेड़ को आप पूजा करते हैं, जल देते हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं। और केले का फल भी जो होता है हमारे लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद है, जिसको हम लोग केला बोलते हैं। केला हमारे यहाँ बहुत आसानी तरीके से मिल जाता है मार्केट में। पेड़ भी बहुत ज्यादा लोग घर पे लगाते हैं ताकि उसको शुभ माना जाता है। तो हम ये आपको बताएंगे कि केला का पत्ते से आप अपने खांसी को कैसे ठीक करेंगे। तो चलिए हम आपको बताते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, केले का सूखा पत्ती जो होता है वो लेना है, यानी कि केले का जो सूखा पत्ती होता है उसको आपको इस्तेमाल करना है अपने खांसी में। तो आप कैसे इस्तेमाल करेंगे ये भी जान लेते हैं। तो केला का जो पत्ता होता है, सूखा पत्ता होता है जो सूख के येलो हो जाता है, यानी कि पीला हो जाता है जो पत्ती, उसको आपको लेना है और आपको अच्छी तरीके से धो लेना है, ताकि केला का जो पेड़ है उस पे का डस्ट वगैरह पड़ते रहता है, यानी कि रोड पे रहता है तो धूल वगैरह मिट्टी वगैरह उड़ते रहता है, जिसकी वजह से केला के पेड़ पे बहुत ज्यादा कीटाणु फैल जाता है। तो अगर उसको आप ऐसे ही इस्तेमाल करेंगे तो आपके लिए बहुत ज्यादा वो नुकसान पहुंचा सकता है। तो इसको आपको क्या करना है, अच्छे से पानी में धो लीजिए। आप धोने के बाद आप सूती कपड़े से, यानी कि कॉटन के कपड़े से आप अच्छे से केले का जो पत्ता है, सूखा हुआ पत्ता, उसको आप अच्छे से पोंछ लीजिए। पोंछने के बाद आप कम से कम उसको 1 घंटे तक आप धूप में सूखने के लिए छोड़ दीजिए। किसी कॉटन कपड़े पे या फिर प्लास्टिक पे आप सूखने के लिए उसको आधे घंटे से लेके 1 घंटे के बीच में आप उसको सूखने के लिए छोड़ दीजिए। जब आपका पत्ता अच्छी तरीके से सूख जाए तो आप अपना गैस ऑन करिए, और गैस ऑन करने के बाद आप सबसे स्लो आंच कर दीजिए, यानी कि धीमा आंच कर दीजिए। धीमा आंच करने के बाद जो आपका केला का पत्ता है उसको आप जला लीजिए। और ध्यान में आपको रखना है ये, जब आप ये चीज इस्तेमाल करेंगे, जब बनाने जाएंगे आप, तो आपका किचन का जो नीचे वाला फर्श होगा वो बहुत अच्छी तरीके से आप उसको धो लेंगे, पोंछ लेंगे। और आपका जो गैस होगा उसको भी आप अच्छे से धो लीजिए, ताकि आपके गैस के ऊपर जब केले के पत्ते को जब जलाएंगे तो कोई भी साइड इफेक्ट नहीं पहुंचे, उस पर कोई भी डस्ट वगैरह आपके केले के साथ साथ, आपके पत्ते के साथ साथ वो नहीं जले, ताकि आपको कोई भी कीटाणु वगैरह उसमें नहीं मिले। तो अच्छे से आपको पोंछ लेना, अच्छे से धो लेना अपने गैस को, अपने फर्श को जहाँ पे आप गैस रखी है। उसके बाद आपको केले का पत्ता जो है उसको आपको जलाना है। जलाने के बाद एक प्लेट में आप रख लीजिए। जब आपका अच्छी तरीके से जल जाए, जैसे हम पेपर जलाते हैं, कागज जलाते हैं तो अजीब टाइप से हो जाता है, वैसे ही आपका पत्ता भी जल के अजीब टाइप से हो जाएगा, पूरा राख राख हो जाएगा। तो जब वो राख राख हो जाएगा तो आपको उठा के एक प्लेट में रख लेना है। प्लेट में रखने के बाद उसको अपने, जिससे आप आटा चालती हैं, उसके बाद आपको जो आपका जला हुआ पत्ता है उसको आपको छानना है। जब आप छानिएगा तो आप अपने हाथ से अच्छे से मिक्स कर करके आप छानिए अपने प्लेट में, ताकि जितना भी बड़ा बड़ा हिस्सा है या फिर जो नहीं पका है वो वाला हिस्सा बाहर निकल जाएगा अच्छे से दब के। तो आपको अच्छा से छान लेना है। जो आपका पाउडर बचेगा उसमें आपको उसके हिसाब से शहद मिलाना है, जिसको हम लोग मध बोलते हैं, शहद। आपको अच्छे से उस पाउडर में मिलाना है। जो केला का पत्ता का राख का जो पाउडर है उसमें आपको शहद मिलाना है। और जिनको भी ये प्रॉब्लम है, खांसी का प्रॉब्लम है, या फिर उनको मीठा खांसी हुआ हो तो भी वो यूज कर सकते हैं, या फिर उनको खांसी काला खांसी हुआ है जो ठीक नहीं हो रहा है वो भी यूज कर सकते हैं। आप 1 साल के बच्चे को भी आप इस चीज
उसको खिला सकते हैं। ये आपका खांसी जो है सही हो जाएगा। और आप जब ये पेस्ट बना लीजिएगा अच्छे से कम आप शहद को रख के आप कम से कम 5 से 7 मिनट तक उस पाउडर को और शहद को अच्छे से मिलाइए और किसी एयर टाइट डब्बे में आप उसको पैक करके रख दीजिए। और जब भी आपको खांसी होगा तो आप इस चीज को 1 चम्मच खा लीजिए। और खाते समय आप ये याद रखिएगा, जैसे आप कोई भी टॉनिक पीते हैं तो वैसे आपको नहीं पीना। आप धीमे धीमे से अच्छे से उसको थोड़ा थोड़ा सा चूसते हुए, जैसे आप चॉकलेट को चूसते हैं ना, वैसे चूसते हुए आपको पीना है और आपका खांसी सही हो जाएगा। और आपको ये भी ध्यान में रखना है, जब आपको खांसी हो तो आपको सीधा नहीं लेटना है, आप करवट लेके ही लेटिए, ताकि आपका जो खांसी है वो ज्यादा आराम आपको रिलैक्स पहुंचाएगा। अगर आप सीधा सोते हैं तो और खांसी होता है, तो आप करवट ही सोइए। और जब भी आपको खांसी हो तो ये जो आप पेस्ट बनाए हैं उसको जरूर 1 चम्मच 2 चम्मच, 2 से ज्यादा चम्मच आप मत खाइए। अगर बच्चा है तो आप 1 चम्मच दीजिए, अगर बड़े आदमी को होता है तो आप 2 चम्मच दीजिए। अगर ये मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।